क्या आपको पता है कि चाइना के लोग सांप बिच्छू केकड़ा क्यों खाते हैं? तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि चाइना में भारी अकाल और भूखमरी की वजह से वहां पर बहुत से लोग मरने लग चुके थे और चाइना की सरकार ने गांव-गांव में जाकर ढोल नगाड़े पीटकर घोषणा की कि लोग ज्यादा से ज्यादा मांसाहारी भोजन खाएं। लेकिन चाइना के हालात तो पहले इतने बुरे थे कि वहाँ पर सारे जानवर पहले ही मर चुके थे और सिर्फ चाइना में चूहे, चमगादड़, कीड़े मकोड़े और कॉकरोच ही बचे थे। इसीलिए वहाँ के लोगों ने इन्हें ही खाना शुरू कर दिया। तो ऐसी अमेजिंग फैक्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को कर दो सब्सक्राइब।